हम आगे अपना दूसरा व्लॉग लेके और हम आज जा रहे हैं एक जहाँ आपको बहुत कुछ दिखेगा देखने को। हाँ, वहाँ पे हम करेंगे बॉन फायर, मैगी वैगी बनाएंगे, पकौड़े वगैरह सब कुछ ला चुके हैं। हमने सारा मैटर क्लियर कर दिया अपना। आप करेंगे मस्ती, ठीक है? अपना प्यार बना के रखना। यो बेबी, बस फुल ठीक है, सेट है। मैं चलो। गुड्डू, अबे गुरु लकड़ियाँ तो तुम लाई थी यार। हाँ यार, ढूंढनी पड़ेगी, बहुत टाइम लग जाएगा। चलो फिर। One eternity later. तो गाइस, हम अपनी लोकेशन के बाद आ चुके हैं और बस यही पे हम थोड़ा देख रहे हैं कोई लोकेशन ढंग की आए तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे जाके अपनी बॉनफायर लगाएं और मैगी वैगी बनाएं और खाएं। बहुत बढ़िया जगह है, ठीक है? बहुत बढ़िया जगह। आपको चार देखो क्या कहते हैं, फॉरेस्ट वगैरह दिख रहे होंगे। बाकी हमारे अंशी भाई बताओ कोई एक्सपीरियंस दो। गुल्लू भैया बहुत कतरा है गुरु। अबे गुल्लू भैया तो छोड़ो, मुलाकात होगी, मुलाकात भी नहीं है भाई। सही है। अबे भाई, अब एक्सपीरियंस बताएं। हमारे यहाँ पे लिटरली पटरी है भाई। यहाँ पे कुछ नहीं है यार, दूर दूर तक है अंशी। यहाँ पे कुछ नहीं है यार गुरु। तो यार जानवर है दूर दूर तक, टेंशन क्यों ले रहा है तू? आगे देख अभी क्या क्या दिखने वाला है। अभी आपको लोकेशन दिख रही होगी, कैसी कैसी बेहतरीन लोकेशन आपके लिए जाते हैं। बस आप अपना प्यार बनाए रखो हमारे ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है हमारे को, ठीक है? चलो हम आपको हमारे लोकेशन में जाके मिलते हैं। तो हम अपनी लोकेशन पे आ चुके हैं और आप देख सकते हैं पीछे कितना प्यारा पानी बह रहा है। और ये हमारा अंशी भाई थोड़ा डिस्क्राइब कर दो इस लोकेशन के बारे में यार। बाकी ये जगह बहुत खतरनाक है, कुछ गांड फाड़ जगह तो है ये। बाकी चलो देखते हैं। वो थोड़ा बीप हो जाएगा गाली। सुअर ने डरा दिया भयंकर। भाई देखो यार, ये कितनी बेहतरीन लोकेशन है और हम सारे यहाँ पे अब क्या कहते हैं बॉन फायर लगाने वाले और मैगी वगैरह खाने वाले हैं। क्या भाई? गुल्लू भैया से मिलने वाले और गुल्लू भैया से मिलने वाले अपने, ठीक है? गुल्लू हमारे बताओ क्या करेंगे? मुक्कालात, मुलाकात नहीं मुक्कालात। सही कह रहा है गुरु, बिल्कुल सही। देखो और ये देखो, What the fuck is that यार? ये देखो, ये पूरा मौत का कुआं, बहुत गहरा है, बहुत का कुआं ही है गुरु। अगर वीडियो में आपको दिख रहा होगा तो बहुत गहरा है। और यहाँ से देखो कितना प्यारा व्यू आ रहा है यहाँ से। आपको यहाँ के सिनेमैटिक शॉट दिखा देंगे। बाकी अभी हम चलते हैं, लकड़ियाँ भी ढूंढनी है, अभी चुल्ला भी बनाना है। थोड़ी देर में मिलते हैं गाइस, बाय बाय। मिलते हैं। ये हमारे अंशी भाई इतनी सारी लकड़ियाँ लाते हुए। अंश भाई कहाँ तक? अंश, तूने कुछ नहीं करा बेटे, काम भी कर लो। हाँ पकोड़े तो खा लो। हाँ खा लेंगे गुरु, खा लेंगे यार। अंशी यार कोई नहीं, बैंडेज लगा लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। राघव भाई, आप कितनी लकड़ियाँ लेके आए हो? आप कितनी लाए हो? 1 0। आपका कितना स्कोर है भाई गुलाटी भाई? 0। अंशी भाई आपका कितना स्कोर है? सारा ही है। सही कह रहा भाई, सारा स्कोर है हमारे अंश भाई का। मतलब ये देखो, ये हमने यहाँ पे क्या कर दिया अंशी भाई बताओ जरा। बाकी आग जल चुकी है। ये देखो, ये हो रहा है हमारा टमाटर भी आज फ्राई हो रहा है। बहुत धुआं आ रहा है पर यार अंशी। 2 मिनट फ्राइड मैगी बनाएंगे भाई यहाँ भी। कोई कसर नहीं छोड़नी गुरु। ये देखो कितना प्यारा है। ठंड हो रही है यहाँ पे, कोहरा पड़ना शुरू हो रहा है। हम तो इन्हें तो बस आलतू वाले काम करने हैं गुरु। हमारे पास कुछ नहीं, मैं बहुत आलसी इंसान भाई। अंशी भाई हमारे मेहनती। अंशी भाई कौन सी मेहनत कर ली भाई? लकड़ी लकड़ी मैं लेके आया था। मैं भी गया था दोबारा लेने। चलिए बात नोटेड है। अरे ज्यादा दे यार। हम दोनों हैं आलसी इंसान, एक ही इंसान है काम करने लायक, वो है ये। और ये हमारे क्या कहते हैं ब्लॉग के लिए इतनी मेहनत करते हैं अंशी भाई, बिल्कुल पागल है। जुनून है भाई, जुनून। अंशी भाई सही में ब्रो, क्या जुनून है। देखो जरा लकड़ियाँ कैसे लेके आ रहे हैं जरा। ये लकड़ियाँ से बड़ी बड़ी। तो ये दोस्तों हमने बना लिया मैगी। हमारे भाई शेफ है अंशी भाई।
सारी मैगी आइए। मैंने बनाई है, 1 घंटे से मैगी बना रहा हूँ। 1 घंटे से, अरे घंटा मैगी बनाई इसने, कुछ नहीं बनाया, करा नहीं इसने कुछ अरे भी। इन्होंने कुछ नहीं करा है, देर आगा भाई कुछ इधर। नहीं किया इस बंदे ओए, ने। मैं लेके ये आया शख्स- हूँ। ये शख्स को देख सकते हैं, ये अंश खाली भाई, टेस्ट करने बैठते हैं। अंश भाई, तू जा जा, तू बता सब- कौन करा। सबने मेहनत करी यार, सब- मैं लकड़ियाँ लेके आया था। अरे इसने कुछ नहीं करा, डमरू है। ये डमरी मेरे बड़े डमरी है, इसके बस से कुछ नहीं है, शक्ल में मत जाना इसकी। अरे यार बस ऐसी बात कर रहा तू। अच्छा देखो अंशी, हमारा अंशी भाई ने कितनी बेहतरीन बना दी अपनी हमारी मैगी। अंशी भाई ने नहीं, मैंने दोबारा बोल रहा हूँ, मैंने बनाई है। कुछ नहीं करा। मैंने बनाई है। और ये हमारा अंशी भाई ने पूरी बना दिया बेहतरीन मैगी हो रही है हमारे यहाँ पे। और ये हमारे अंशी भाई की शक्ल चलो देखो, भाई, बेहतरीन अब हो रही है। अंशी भाई सब शेफ करके करो, मिलते हैं आपसे। अब हम कुछ खा के मिलते हैं आपसे, बच्चा ठीक कुछ है। नहीं है इनके। सो दोस्तों अब टाइम कितना हो रहा है, हमारा टाइम हो रहा है 5:51, 6 बज चुके हैं और हम यहाँ से जाने वाले हैं। हमारा व्लॉग एंड हो चुका है, हमने मैगी मूगी सारी दबा खा लिया सब पर हो चुका राघव है। भाई ने हमारे क्या कहते हैं मैगी की भी फेंक दिया, मैगी को फेंक दिया भाई जी ने हमारे, ठीक है। और तूने कोल्ड ड्रिंक बैग दी। और तू इसने कोल्ड ड्रिंक फेंक दिया। यार वो यार छोड़ो। पकौड़े भी फेंक दिए। अरे छोड़ो। अच्छा ये देखो हमने इतनी मेहनत से लगाई है आग और हमारा सारा मैटर यहाँ पड़ा, हमने सारा समेट दिया मामला। और अंश भाई कुछ कह दीजिए लोगों को। बस यार सब्सक्राइब बटन की पटका दे। और घंटी बजा पे जाना भूलना। हाँ यार भाई, और क्या कहते हैं शेयर कर देना सारी जगह, क्या कहते हैं बहुत bro. मेहनत लगती है यार, बहुत मेहनत लगती है यार। यो बेबी, बाय बाय। लोकेशन मिलते हैं देख लो, आपको कितनी दूसरे बेहतरीन vlog में। लोकेशन है, देखो ये देखो। अब हम आपको नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे और नेक्स्ट व्लॉग मिलते हैं ऐसा होगा अपने अगले बेहतरीन vlog होगा, ठीक है। Bye. बाय बाय बाय। Right गुल्लू से। नहीं तो पटका देंगे हमारी, जा रहे हैं हम। बाय।